हेलो गाइस, आज हम लोग निकल जाते हैं फुलवाड़ी के लिए क्योंकि वहाँ का एक दो होटल बहुत फेमस है। न्यूटन में बोलता है कि चलो वहाँ से कुछ खा के आते हैं। फाइनली हम लोग घर से निकल जाते हैं और संडा पहुँच जाते हैं। फिर उसके बाद वहाँ पहुँचने ही वाले थे और फाइनली यहाँ पहुँच जाते हैं और वहाँ जाके 2 दही बर्रे का ऑर्डर करते हैं। इसके बाद वो अपने हिसाब से बना लेते हैं। काफ़ी टेस्टी देखने में लग रहा था। फिर प्याज व्याज डालते हैं, देते हैं। यहाँ से खा के हम लोग निकलते हैं घर के लिए। इसके बाद फाइनली हम लोग पुल पे पहुंच जाते हैं क्योंकि मौसम आज बहुत अच्छा हो रखा था। दोपहर में पानी हुई थी। फाइनली हम लोग घर पहुंच जाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।